हमारे बुज़ुर्ग गुज़रे कारी शब्बीर अहमद साहब राम तलाले अक्सर आपने मेरे जबान से उनका ज़िक्र सुना होगा मेरे बड़े भाइयों की तरह थे बहुत बहुत बड़े अल्लाह थे और ये किस्सा उन्होंने खुद सुनाया बहुत छुपे हुए बुज़ुर्ग थे तो वो फरमाने लगे कि एक दफ़ा मैं अपने शेख जिनके खेल बाबा राम के साथ खेल बाबा के जो शेख थे मौलाना मोहम्मद कमर साहब राम चोरा बाबा जी तो उनकी कबर पर फातह के लिए गया और मेरे जिनके हिल बाबा भी साथ थे यानी कारी शबीर अहमद साहब और उनके शेख दोनों वहाँ फातह के लिए उन्होंने जब फातहा पढ़ ली वापस आ रहे थे तो मुझे बाबा ने कहा कि शबीर अहमद ऐसा कर और फिर उन्होंने कहा उसके हाथ में डंडा था उन्होंने डंडा पत्थर पे मारा और पूरा पत्थर सोने का बन गया और मुझे कहा कि शब्बीर अहमद ये तू ले ले पत्थर सोने का और तेरे काम आएगा क्या मैंने उनको कहा कि नहीं मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है क्या फिर उन्होंने मुझे कहा बहुत समझाया देख शबीर अहमद तेरी बच्चियां हैं उसके लिए तेरे जरूरत है अभी तेरे पास कुछ है भी नहीं तू ले, ले ये, तेरे काम आएगा क्या मैंने कहा नहीं बाबा नहीं क्या उन्होंने बहुत मुझ पर जोर लगाया कि देख अल्लाह के बंदे तू घर बना लेना तेरे पास घर नहीं है अभी ये नहीं है फिर बच्चों का साथ है सब है तो उनकी शादियाँ करनी है सब कुछ है तो तू ले ले क्या मैंने कहा कि मैं आपके पास इसके लिए नहीं आया था क्या तो फिर वो मुस्कुराने लगे और उन्होंने वापस डंडा मारा और वो वापस पत्थर बन गया और मुझे कहने लगे कि तेरे वालिद ने तेरी बहुत अच्छी तरबियत की उनके वालिद साहब थे हज़रत मौलाना फजल महमद स्वाति रि बिनोरी रमत के हम असर थे अबू दाऊद शरीफ के उस्ताद थे बिनोरी टाउन में और कादरी सिलसिले के वो भी बहुत बड़े बुज़ुर्ग थे और जिनके खेल वागा पीर भाई भी थे तो यानी बाज़ अवकात शेख भी अलग अलग अंदाज से आज़माता अजमा है देखता है कि कितना पक्का है मगर फिर जो इन आजमाइशों से गुज़रता है फिर समझ में भी ये आता है कि फिर जो उसको नमतें मिलती हैं उससे कहीं ऊपर की होती हैं अच्छा जैसे इनके बारे में मैंने आपको बताया था ना ये एक वो जुरा की गांव है उसकी मस्जिद में वो एक छोटी सी मस्जिद है बहुत बड़ी मस्जिद भी नहीं है उसमें अकेले रहा करते थे और बिल्कुल दरवेश आदमी के आप समझेंगे तो आप बस बिल्कुल जैसे कोई कहते हैं ना कोई आम बिल्कुल चौकीदार या कोई आम आम से कपड़े और तो कोई पहचान नहीं सकता कि इतने बड़े आलम देवबंद से फार थे कि इतने बड़े आलम हैं या इतनी बड़ी शख्सियत हैं और खुद ऐसे दरवेशी ज़िंदगी और तसरुफ़ कैसा तो इसका जो एक और मैंने अर्ज़ किया था कि ये इन औलिया कराम का जो फ़कर होता है ये इख्तियारी होता है इस तरारी नहीं होता अल्लाह पाक हम सबको अपनी सही मोहब्बत नसीब फरमाए